क्या आपको बार बार खट्टी डकार आती है? क्या आपके सीने में जलन महसूस होती है? इससे बचने के लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना होगा। आप खाने से पहले 2 मिट्ठी अनारदाना का गोली को चूस लीजिए। यह आपको खाना खाने से 30 मिनट पहले करना होगा। अनारदाना आपके खाने को हजम करके आपकी भूख को बढ़ाएगा। इससे आपको खाना खाने में भी अच्छा लगेगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और कृपया हमारा चैनल आयुर्वेद संधान को सब्सक्राइब कीजिए।